गुड आफ्टरनून दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल एफोर सुशील में। अभी अपन निकले घर से और अपन जा रहे हैं अदन की। क्या है, आज ये वीडियो बनाने में हो गया लेट। शादी को गया था, शादी निपटा के आ गए। अभी अपन निकल गए हैं, तो अभी अपन पहुँच गए डोंगरगांव। डीजल डाल दिए अपन ने, डीजल डाल दिए, लिक्विड डाल दिए। देख सकते हो आप, डीजल लिक्विड अपना सब फुल है। सामान कहाँ लेंगे तो भाई? गोमारा में है, गोमारा क्या हो जाएंगी क्या? होने जाएंगे। नहीं होंगे तो वहाँ भरेंगे बेलम पल्ले में है। हाँ, और पानी पानी लेना पड़ेगा भैया। कहाँ से लेगा पानी? तो गोमारा के आगे चिखले के सामान क्या क्या है देखा क्या? सब्जी का क्या क्या है अपने पास? डालना नहीं डाला बाइक है भाई से घेऊन घ्यायला सामान नाही घ्यावं लागल. गुळाकूर तोंडुवाच्या बापा बस तेल नाही लागेल. होय तेवढं तेल आपल्याला येते. तेल घेऊन टाकून गुळाकूर घेऊन टाकून अजून तुझ्या काय म्हणतात कोलगेट फुलगेट घ्यावं लागेल ना बे. हे ती काका आहे पाय हे तंबाखाच्या पुढे आहेत का? कश्मीरी मिर्ची है ना भैया, देखो है कश्मीरी मिर्ची खाते हो भैया. कश्मीरी मिर्ची अरे क्या क्या है भैया, ये जीरा है भैया. और क्या है? इसको हल्दी पाउडर है भैया, ये हल्दी पाउडर. देखिए साला कहाँ से घुस गया है. अभी ये मर जाता बहुत भी है. दबा देता उधर तो एवढा सामान आहे. तो कपडे धुवायचे आपण अंगावर साबण लागल अंगाची आय आय ये अपने को तेल लेना है और बस 2-4 सामान लेना है. अभी लेते हैं उसको कोमारा में. अभी पहुंच गए दोस्तों हम लोग मूल के पास और अभी बज गए देख सकते हो 10:30. तो अभी बना रहे हम आधे को आलू बैगन की सब्जी. देख सकते हो आलू बैगन और बरबट्टी की फल्ली मिक्स सब्जी बना रहे हैं. और टाइम हो गया अपना 10:30. अपन घर से निकले लेट निकले अपन घर से. अभी खाना बनाते खाते हैं और यहाँ से निकलते तो अभी अपन ने डाल दिए ये क्या बोलते हैं तुम्हारा सब्जी बन रही है अभी अपनी. और ये अपना सामान मसाला वसाला सब काट के हो गया है. चावल भी खोल रहे भैया, चावल खोल, एक हाथ से खोल दे उसको. तो देखो चावल अपना पक चुका है. अभी सब्जी बनने की बची है. सब्जी उब्जी खाते हैं, हाँ सब्जी बोलता हूँ बनाते हैं और फिर खाना खा के यहाँ से निकलते हैं. खोलो उसको खोलो, तो घुमाना पड़ेगा. वाचते ना मा दिमाग होते खराब. आधी वाचते का नाही काय झाला जेवणी नाही रात्री जेवणीचे आम्ही चेन्नई हां कुत्र्याची बिस्किट. तो अभी अपने सब्जी पक रही है, फिर दिखाते हैं अभी अपन. खाना नाही हम सबको खाऊंगा. दूसरा गाड़ी वाला मिला था उसके साथ बात कर रहे हैं गुरु भैया. तो अभी अपन इसको थोड़ी देर पकने देते हैं. पकने के बाद अपन डालते हैं ये मसाला. अभी डाल दिए अपन ने इसमें अपना मसाला सब्जी का. और अभी अपने पक रही है सब्जी. टमाटर गलने देते हैं. अभी थोड़ा पानी डाल के इसको पकने देते हैं थोड़ी देर. फिर डालते हैं इसमें थोड़ा सा पानी और जब तक वो मिर्ची पक जाएंगी. अभी दोस्तों अपन पहुंच गए बल्लार सा. खाना खा के निकल गए थे. अभी टाइम हो रहा है 12 बज रहा है. तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही.
मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक के बाय, गुड नाइट। मेरे वीडियो देखते रहे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बाय दोस्तों।